तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ इलेक्ट्रिक इंस्टेंट वाटर गीजर। सबसे पहले अगर आपको मैं इसकी बॉडी दिखाऊं तो टैंकलेस हमें इसकी बॉडी मिलती है। और कलर की बात करते हैं तो दो कलर मिलते हैं, गोल्डन और ब्लैक कलर में हमें ये मिलता है। और इम्पोर्टेड में मिलता है। अगर इसके नेम ब्रांड की बात करें तो लीडिंग टेक्नोलॉजी के नाम से हमें ये गीजर मिलेगा। और बहुत ही आसान है, आप इससे अपने किचन में वॉशरूम में लगा सकते हैं। जब आप इसको इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको डिस्प्ले नजर आएगा, यहाँ से आपको टच डिस्प्ले मिलेगा, यहाँ से आप ऑन करेंगे तो जितना चाहें आप इससे पानी गर्म कर सकते हैं। इसका जो लेवल है टेम्परेचर का वो मैक्सिमम 55 और कम से कम आप इसको 25 पे कर सकते हैं। तो जितना आपको पानी गर्म चाहिए हो उतना रख के आप कंटिन्यूसली एंडलेस इससे पानी की सप्लाई ले सकते हैं। और सबसे जो इसमें मजे की चीज ये है कि ये तो वाटर प्रूफ आपको इसकी बॉडी मिलती है और IPX4 टेक्नोलॉजी के साथ हमें ये गीजर मिलता है, जिसकी वजह से इसके अंदर जो पानी के अंदर हमें करंट नहीं मिलेगा। ये जो आपको वाइट नजर आ रही है ये इसके अर्थ के लिए है। इसकी वजह से हमारे जो पानी के अंदर जो करंट है वो नहीं आएगा। इस तरह की जो टेक्नोलॉजी है वो पाकिस्तानी गीजर में आपको बिल्कुल नहीं मिलती। तो एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ हमें ये टैंकलेस इंस्टेंट वाटर गीजर आपको मिलेगा। तो इस तरह का जबरदस्त अगर आप इंपोर्टेड इलेक्ट्रिक वाटर गीजर बाय करना चाहते हैं तो नंबर आपको मेरा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे उससे कांटेक्ट कर सकते हैं।